with a ghost. So run, pack up your bags and run. Once you see the truth, you'll be over it. Run, and when it's all said and done, जय मां समलई आज स्पेशल राइड है हैप्पी इंडिपेंडेंस डे 15 अगस्त दिन आम राइड करूँ आज गोटे नुआ जगह के जाऊँ बहुत कम लोग जाइछन हिडन वाटरफॉल है आम जाऊँ खम्बेश्वरी वाटरफॉल भाई संगे जाऊँ इंडिपेंडेंस डे ऑल ऑफ यू हैप्पी इंडिपेंडेंस डे भाई कहूँ आम पलि एठापल्ली 10-12 किलोमीटर सीधा देवगढ़ रास्तार जमुनगिरी रास्तार अप टू 12 किलोमीटर आसला गोटे मस्त व्यूटे अच्छे पार्क भी अच्छे गोटे ग्रीनरी सीन अच्छे ये आसला सकाल सकाल टाइम हो 5-5:30 हो सकाल सकाल बाहर पड़वा सकाल बाहरला आम जी फास्ट जीमु बड़मा राइड मारला जमुनगिरी टिफिन करके सीधा फिर कुचिंडा रास्ता जीमा चलून देखमा जय मां समले आ वेलकम टू माय ब्लॉग समलपुर मोटो ब्लॉगर आउ पूरा राइड के एंजॉय करवार लगे मोर संगे पूरा वीडियो देखुन मजा लगवा आउ बाबा देखुले पछाड़ू काना करछी बोली तो चलून जीमा देखमा खम्बेश्वरी वाटरफॉल तो हम 25 किलोमीटर समलपुर आसला पलियासपुर लास्ट आम बंदरगाह टेम्पल जिनटा कि बड़मा घाट अच्छे बहुत ही सुंदर मंदिर बड़मा घाट चलू जिनटा कि बहुत सुंदर पहाड़ ऊपर मजा नेलु जंगल रास्ता और पहाड़ी रास्ता बहुत ही मजेदार राइड Be my baby, let me love you crazy. Let me hold you down like gravity to the ground. Oh, be my baby. I ain't gonna be shady. I ain't messing around. Let's fall in love. I won't let us fade away, even when we old and gray. Know that I'll be here to stay. Let's fall in love. I won't let us fade away, even when we old and gray. Know that I'll be here to stay and give you that red. कुचिंडा आसला कुचिंडा पलि गल कुंतरा पलि गलु हम निक्तिमाल रास्ता मिलीगला She might be my baby. Let me love you crazy. Let me hold you down like gravity to the ground. पहाड़ चढ़ला ऊपर आम नेटवर्क पलैगला हमको मैप नहीं मिलला बहुत कष्ट है खोजी पतिर हमको जावाक पड़ला अब तो 3 किलोमीटर पहाड़ चढ़ला हमको ऊपर गोटे एम्बुलेंस मिलला जे एम्बुलेंस रे गोटे जननी एक्सप्रेस थिला से पेशेंट थिला और सेटा ऊपर गाड़ी खराब हो I won't let us fade away, even when we old and gray. Know that I'll be here to stay. Let's fall in love. I won't let us fade away, even when we old and gray. Know that I'll be here to stay and give you that red. ऊपर के चढ़ला
हमको गोटे फुट ब्रिज मिलला जेनटा कि काठे बनाइला माटी रे बनाइला बहुत ही सुंदर तले पानी भी बहुत सुख जाता बहुत ही मजेदार सीन। तो फाइनली अब कटामुड़ा के पहुँची गला आमको मिलीगला आमको एग्जैक्ट लोकेशनटा आइनु आमको उठवा पड़ो तो मैं बाबा कि पचरालु बाबा झरन के रास्ता याद में कितना दूर होगा? Girl, I'm just being honest. I'll give you what you've been missing. Kisses in the rain, I'll love away your pain. That is all I'll be, I'll give. No reason to go back on my love. I'll hold you so tight to be snug. She might be my baby. Let me love तो बाबा इन चेक पॉइंट बनी के रही इन जे तलकी गला वाटरफॉल गला तार रजिस्टर मेंटेन करछन जेंटा कि फॉरेस्ट वाले कहछन और टोटल अपन घर नंबर जे पेरेंट्स वे तांकर नाम नंबर टोटल फिलअप करबे तापर तलके उतरवा लेके अपन को एलाउ करछन। गोटे भेरी इंटरेस्टिंग जिनिस जेनटा कि गज बन अच्छे गज बनकर ऊपर लटा मान गोटे नुआ जिनिस देखा मिलला तमने गज ऊपर लटा होइछे सबुठु डिफिकल्ट इटा थिला जेनटा कि 2 किलोमीटर पहाड़ ऊपर तलके उतरबार थिला सबुठु डिफिकल्ट वर्क इटा हिथिला। तो गाइस ये व्यू देखो जरा अपन व्यू बहुत ही डेंजरस व्यू छै जगह रे आसमान लगे बहुत ही कष्ट है अपन आपको फापको जाई जन किंतु एटा आपको डेंजरस में ट्रेकिंग करबा के नै पड़बा इटा बहुत ही ट्रेकिंग करबा पड़छे और कैमरामैन के मैं कहमी जल्दी से फोकस करो वाटरफॉल दिस इज खम्बेसरी वाटरफॉल। तो हेलो गाइस तो हमें बहुत ही ट्रेकिंग कलु और 2 किलोमीटर ट्रेकिंग कला परे ई जगह पाइलु एक्चुअली तो अपन वाटरफॉल देखि पारबे बहुत ही मजा लगुचे बहुत बड़ वाटरफॉल इन फिलिंग हो डुडुमार फिलिंग हो पूरा पूरी बहुत ही बढ़िया लगुचे बाकी ट्रेकिंग बहुत करवा पड़े चढ़वा उतरवा के और जे एक्चुअल टिके प्रॉब्लम होचे फिजिकल नहीं आसवा के मैं सजेस्ट करमी अब बहुत बड़े वाटरफॉल बाकी बहुत ट्रेकिंग करे बहुत डेंजरस होती है जगहटा टिके केयर बहुत ही बढ़िया वाटरफॉल देखी पारुछन बहुत ही बड़ा वाटरफॉल बढ़िया वाटरफॉल पैसा वसूल है दिस इज खम्बेसरी वाटरफॉल। I won't let us fade away.